क्या आप एक ऐसे पक्षी के बारे में जानते हैं जिसका वजन 1 रुपए के सिक्के से भी कम होता है? इस पक्षी का नाम हमिंग बर्ड है। एक हमिंग बर्ड का वजन 4 ग्राम से 4.5 ग्राम तक ही होता है। वहीं 1 रुपए सिक्के का वजन 6 ग्राम। हमिंग बर्ड की एक और प्रजाति बी हमिंग बर्ड का वजन तो केवल 1.6 ग्राम से 2 ग्राम तक ही होता है। बी हमिंग बर्ड इस दुनिया के सबसे छोटे पक्षी हैं। आपको बता दें कि हमिंग बर्ड दुनिया की एकमात्र ऐसे पक्षी है जो उल्टा उड़ सकती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें।